रात को ठीक से नींद नहीं आई। क्यों? आपने खर्राटे जो नहीं लिए और अब आपके खर्राटों की आदत सी हो गई है। खर्राटे और मैं क्या सबूत है कि ये मेरी आवाज है? हो सकता है, इसे डिलीट कर। शादी के बाद प्यार होते होते हो ही जाता है। बड़े अच्छे लगते हैं 30 मई से सोमवार से गुरुवार रात 10:30 बजे सिर्फ सोनी पर।